Yes, students, now be quiet, everyone. So we are going to start with revision. Yesterday we have discussed all the theoretical topics, but even then I am going to revise it again. Bills of exchange is a written document to be prepared or drawn by drawer, whereby he writes the wording on the behalf of drawee. Means seller buyer के behalf के ऊपर wording लिखता है और उसे वो bill भेजता है, उसको बोलता है पढ़ ले तू और इसको अगर तेरे को सब कुछ agree करता है तो इस पे sign करके मेरे को वापस कर, ठीक है? So hereby it is being drawn or being prepared by the drawer and is to be sent to the drawee for his acceptance. Promissory note is to be prepared by or made by drawee, ठीक है, buyer, whereby he promises to make the payment. वो ओरिजिनल कॉपी ड्रॉअर को दे देगा, मीन सेलर को दे देगा, और जेरॉक्स कॉपी और डुप्लीकेट कॉपी अपने पास रखेगा. देन वी हैव ड्रॉअर. ड्रॉअर इज अ पर्सन हु ड्रॉज द बिल और हु राइट्स द बिल, एंड इन ऑल द केसेस सेलर इज ऑलवेज द ड्रॉअर. हु इज ड्रॉई? हु एक्सेप्ट्स द बिल, एंड इन ऑल द केसेस बायर विल बी द ड्रॉई. पेई इज अ पर्सन हु इज गोइंग टू रिसीव द फाइनल पेमेंट एट द टाइम ऑफ मैच्योरिटी. ये दोनों टर्म्स बाद में देखते हैं. डेज ऑफ ग्रेस क्या है? Additional 3 days are being given to make the arrangement of the final payment at maturity. या after maturity 3 extra days are, यही से line start करनी चाहिए. After maturity 3 extra days are being given to make the payment to the drawer by the drawee. ठीक है? और to the payee. जरूरी नहीं है कि drawer को payment करेगा, payee को भी तो payment हो सकती है maturity पे. Maturity date After adding the term of the bill and 3 days of grace, we get what? Maturity date of the bill, when the bill is finally to be paid. Then we have term of the bill, or is it tenure of the bill bhi kehte hain. That is the time period for the bill, for the time period for which the bill is being drawn. It can be 2 months, it can be 3 months, or even 4 months time period. Dishonor of the bill, it is the inability Yes. What I was telling you, dishonor of the bill. When at the time of maturity, the drawee shows his inability to make the payment. Means he is not able to make the payment. He might be facing any financial crisis. Yeah, uske paas paise ki shortage hai, etc., etc. He is just not making the payment. He is denying the payment at the time of maturity. In that case, the bill gets dishonored. So dishonor is basically a loss from drawer point of view and liability still accrue. जैसे ही dishonor होता है तो हमारा drawer initiative लेता है. पहले तो उसे reminder भेजेगा drawee को कि आप payment कर दो, मैं थोड़े से दिन आपके और बढ़ा देता हूँ. Even then, if he is not making the payment, then he will be going to the court. He will be going to the notary public. Notary public is a person who is the legal expert. वो उसे सारा केस बताएगा, और जब नोटरी पब्लिक उसका सारा केस अपने रजिस्टर में नोट करता है तो उस प्रोसेस को नोटिंग कहते हैं. और जब उसको सम्मन भेजे जाते हैं, प्रोटेस्टिंग होगा. यही है ना? या प्रोटेस्टिंग कुछ और था? व्हेन द होल केस ऑफ डिसऑनर इज बीइंग रिकॉर्डेड बाय द नोटरी पब्लिक, दैट इज नोटिंग. और ड्रॉअर के कहने पे या पई के कहने पे, पाई कौन हो सकता है? बैंक के पास अगर बिल है तो बैंक भी नोटरी पब्लिक के पास जा सकता है. क्रेडिटर के पास अगर बिल है तो वो भी नोटरी पब्लिक के पास जा सकता है. तो उनके कहने पे वो उन्हें क्या भेजेगा? लीगल नोटिस भेजेगा. और उसके लीगल नोटिस भेजने पे भी अगर पेमेंट नहीं होती तो हम ये मान के चलते हैं कि यस, इन रियल सेंस द बिल गेट्स डिसऑनर्ड. और उसके बाद कोर्ट का डिसीजन हमारे ड्रॉई को मानना पड़ता है. ये सारा प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है भाई. कोर्ट का डिसीजन क्या होगा? जो भी नोटिंग चार्जेस, ये जो नोटरी पब्लिक है या लीगल एडवाइजर है, वो अपनी सर्विसेज के बदले में नोटिंग चार्जेस चार्ज करता है. और हमारे क्वेश्चन में आते हैं नोटिंग चार्जेस. नोटिंग चार्जेस इज ऑलवेज टू बी डेबिटेड इन द बुक्स ऑफ ड्रॉई, बिकॉज ड्रॉई इज गोइंग टू सफर द एक्सपेंसेस बींग इंकर्ड, और उसके डिफॉल्ट के कारण ड्रॉअर को वो खर्चा करना पड़ा है. पहले डिसऑनर की एंट्री बोलना था. सिंपल केस, डिसऑनर की एंट्री होगी ड्रॉई टू बी आर, राइट? किसकी बुक्स में करी है ये? ड्रॉई टू बी आर आई एम पासिंग, हूज इन हूज बुक्स? ड्रॉअर की बुक.
ठीक है, ड्रॉअर की बुक में एंट्री होगी ड्रॉइंग अकाउंट डेबिटरी टू बीआर, और ड्रॉइंग के अकाउंट में क्या होगी बीपी अकाउंट डेबिटरी टू ड्रॉ, सिंपल केस व्हेन द बिल इज बीइंग रिटेन्ड। डन, बिल क्या हो गया है डिसऑनर हो गया है, दोनों ने ये एंट्रीज कर दी। अब अगर क्वेश्चन में वो कहता है कि नोटिंग चार्जेस भी है एंड आई एम अज्यूमिंग बिल इज ऑफ 1000 एंड 125 ले लेते हैं, 125 इज नोटिंग चार्जेस, इन दैट केस द ड्रॉअर विल टेक दिस अमाउंट फ्रॉम ड्रॉई, इट मींस कि वो ड्रॉई में डालेगा 1125, बिल आज भी ओरिजिनली 1000 का है और उसने अपनी पॉकेट में से 125 रुपए नोटरी पब्लिक को दिए, बिकॉज द बिल इज रिटेन्ड विद द ड्रॉअर। आई एम टेकिंग द फर्स्ट केस, बाकी सारे केसेस डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, सिंपल एंट्री बीपी टू ड्रॉअर करते ही है, प्लस ये नोटिंग चार्जेस को भी डेबिट करेगा, बिकॉज नोटिंग चार्जेस आर द एक्सपेंसेस फ्रॉम द व्यू पॉइंट ऑफ ड्रॉई, ड्रॉई के व्यू पॉइंट से नोटिंग चार्जेस क्या है एक्सपेंडिचर है। तो एंट्री क्या बनी, लेट मी राइट इट हियर, ये सारी टर्म्स कर ली है ना हमने, बीपी अकाउंट डेबिटेड, नोटिंग चार्जेस अकाउंट डेबिटेड टू ड्रॉ। सो इसको ड्रॉअर को देखो गेम कैसे चली है, वो ड्रॉई को 1125 से डेबिट कर रहा है, तो ये ड्रॉअर को 1125 से डेबिट कर रहा है। यू पीपल आर डिस्टर्बिंग मी, BP was originally 1000 and noting charges are of 125. So, ये entry जो है, why I wrote it in the bold letter? Because this entry is going to be same in every case. चाहे bill आपने discount करवाया है, चाहे आपने endorse किया है, चाहे bill for send collection है, for collection है. In all the four cases that in the books of drawing, the entry of dishonor with noting charges will remain same. Will you show noting charges in the books of draw? Yes, will you show? No. Will we debit or credit noting charges in the books of drawer? Will we debit or credit noting charges in the books of drawer? In the books of drawer. ये किसने बताया आपको क्रेडिट करना, means noting charges उसके लिए income है। मैंने अभी आपने बोला कि नोटिंग चार्जेस आर नोट टू बी ओपन्ड इन द बुक्स ऑफ ड्रॉअर, तो मैंने अब घुमा के क्वेश्चन पूछा विल बी डेबिट और क्रेडिट नोटिंग चार्जेस इन द बुक्स ऑफ ड्रॉअर, योर आंसर शुड बी नो, ही इज जस्ट क्रेडिटिंग कैश भाई, वो अपनी पॉकेट में से कैश पे कर रहा है बस। नोटिंग चार्जेस आर बेसिकली द एक्सपेंस फ्रॉम द व्यू पॉइंट ऑफ ड्रॉइंग, सो नोटिंग चार्जेस अकाउंट इज नेवर टू बी ओपन्ड इन द बुक्स ऑफ ड्रॉअर, दिस थिंग यू हैव टू कीप इन योर माइंड, राइट। चलिए जी, उसके बाद हमारा अगला केस जो मैंने लिखा है एंडोर्समेंट, व्हेन आवर ड्रॉअर इज लायबल टू पे टू समवन, वो उसको कैश नहीं दे पाता तो वो बदले में अपना बिल ट्रांसफर कर देता है। एंडोर्समेंट इज नथिंग एल्स दैट इज ट्रांसफरिंग ऑफ द बिल टू थर्ड पार्टी बाय द ड्रॉअर, तो जिस पार्टी को भी उसने बिल ट्रांसफर किया है वो कौन हो जाएगा एंडोर्सी, और ड्रॉअर उस केस में एंडोर्सर बन जाएगा। एंड हु इज गोइंग टू बी द पेई इन दैट केस, एंडोर्सी इज गोइंग टू बी द पेई, तो मेरे ड्रॉई को कोई फर्क नहीं पड़ता आप बिल अपने पास रख रहे हो या किसी को एंडोर्स कर रहे हो। देन वी हैव डिस्काउंटिंग ऑफ द बिल, समटाइम्स द ड्रॉअर इज इन द नीड ऑफ मनी बिफोर द मैच्योरिटी डेट एंड मैच्योरिटी डेट इज आफ्टर 4 months बट ही रिक्वायर्स द मनी आफ्टर 1 month, इन दैट केस ही विल बी रिक्वेस्टिंग फर्स्टली द ड्रॉई कि तू टाइम से पहले पेमेंट कर सकता है, बट ही इज नॉट एग्रीइंग, वो कहता मैंने तो जो टाइम पीरियड लिया है मैंने उसी टाइम पे आपको पेमेंट करनी है, सो इन दैट केस ही विल बी गिविंग द बिल टू द बैंक, सो बैंक प्रोवाइड्स दिस सर्विस और बैंक टाइम से पहले पेमेंट कर देता है हमारे हमारे ड्रॉअर को, सो दैट केस वी कॉल डिस्काउंटिंग ऑफ द बिल, बदले में बैंक हमारे से कुछ चार्जेस चार्ज करता है उसे हम डिस्काउंट बोलते हैं। सो एंट्री सबको याद होती है, बैंक अकाउंट डेबिटेड डिस्काउंट अकाउंट डेबिटेड टू बी आर, बैंक डेबिट का मतलब क्या है बैंक ने मेरे अकाउंट में पैसे जमा करवा दिए, या बैंक को आप रिसीवर मान लो, ही इज टेकिंग द बिल फ्रॉम मी, डेबिट द रिसीवर दोनों रूल्स अप्लाई होते हैं। बैंक बदले में कुछ खर्चा डिस्काउंट के फॉर्म में काट रहा है वो मेरे लिए क्योंकि एक्सपेंस है, मींस ड्रॉअर के लिए एक्सपेंस है, नॉमिनल अकाउंट का रूल फॉलो हुआ, ऑल एक्सपेंसेस आर टू बी डेबिटेड, व्हाट इज गोइंग आउट बीआर इज गोइंग आउट, सो बीआर को क्रेडिट कर देना। सो एंट्री का लॉजिक के साथ आपने एंट्री करनी है बैंक अकाउंट डेबिटेड डिस्काउंट अकाउंट डेबिटेड टू बीआर। Any doubt till now? ये केस था, एक मिनट, ये एक केस था जो ड्रॉअर को टाइम से पहले पेमेंट की जरूरत है,
ये केस है रिन्यूअल का, जब ड्रॉई खुद कहता है मेरे से टाइम से पहले पैसे ले लो, दैट इज रिन्यूअल ऑफ द बिल अंडर रिबेट. नहीं, मैंने रिन्यूअल नहीं कहना है इसे, रिटायरिंग ऑफ बिल अंडर रिबेट. रिन्यूअल तो हमारे सिलेबस में ही है ना, रिटायरिंग ऑफ बिल अंडर रिबेट, रिटायरिंग ऑफ बिल अंडर रिबेट. वो कहता है आपने मेरे को 4 महीने का टाइम दिया था, ठीक है, तो मेरे को इन बिटवीन कहीं अब्रॉड जाना पड़ रहा है फॉर सम वर्क, तो आप मेरे से टाइम से पहले पेमेंट ले लो, एंड वी एग्री. जब वो हमें टाइम से पहले पेमेंट देता है तो हम एग्री कर लेते हैं. मींस ड्रॉअर विल ऑलवेज वेलकम द मनी व्हेनेवर ही इज गेटिंग द मनी अर्लियर देन द मैच्योरिटी डेट. सो उस केस में वो उसको थोड़े से पैसे छोड़ देता है. लाइक अगर 10,000 लेना है तो वो कहता है 9500 मेरे को दे देना, 500 रुपया जो थोड़ा वो रिबेट है. So rebate is always to be debited in the books of drawer and is always to be credited in the books of drawee, क्योंकि drawee के लिए वो income है और drawer के लिए वो expense है. Now speak. नहीं, उसके लिए expense मैं बैठो. मैं इसको थोड़ा सा relate करती हूँ. हम ना accounts में एक word use करते हैं और आप language में भी कई बार ये word सुना होगा, reimbursement. मैं इस केस को समझाने के लिए इंश्योरेंस की एग्जांपल ले रही हूँ. लाइक आपने अगर मेडिकल क्लेम लिया हुआ है, मेडिकल इंश्योरेंस ले रखा है, पहले आप हॉस्पिटल का खर्चा अपनी पॉकेट में से करते हो, बाद में वो सारे बिल इंश्योरेंस कंपनी को सबमिट करवाते हो, इंश्योरेंस कंपनी आपको कंपनसेशन देती है, उसका मतलब होता है रीइंबर्समेंट ऑफ बिल्स. ठीक है, रीइंबर्समेंट का मतलब क्या है, फर्स्ट यू विल बी स्पेंडिंग फ्रॉम योर ओन पॉकेट एंड देन यू विल बी गेटिंग इट्स रिकवरी फ्रॉम द इंश्योरेंस कंपनी. तो once you spend these expenses from your own pocket, those expenses were your expenses? No, kyunki aapko to uski recovery mil jani hai. So same is the case here, you are spending from your own pocket but you are going to take it back from your drawee. This is what reimbursement of expenses, aapka kharcha nahi hai. Maine bearing matlab who is going to bear, kaun isko actually bear, drawee is going to bear. So drawee ki books mein humne ise debit karna hai draw. Bilkul theek, confusion होती है ऐसी बातों में कि उसने खर्चा अपने आप पे कर दिया तो उसी का खर्चा हुआ. नो, ही इज पेइंग ऑन द बिहाफ ऑफ, जर्नल एंट्री का रूल, ही इज पेइंग ऑन द बिहाफ ऑफ ड्रॉई. और कोर्ट ने बोला है सारे लीगल एक्सपेंसेस जिसने डिफॉल्ट किया उसने बेयर करने हैं, तो ऑब्वियस है ही विल बेयर ना. ठीक है, तो जब हम किसी के बिहाफ के ऊपर पेमेंट करते हैं उसे अपना डेटर बना लेते हैं ना, तो मैंने भी तो यही किया, उसे अपना डेटर ही तो बनाया. ठीक है, बिकॉज आई पेड फ्रॉम माई ओन पॉकेट इसलिए मैंने कैश को क्या कर दिया, क्रेडिट. सो दीज आर द केसेस वी आर गोइंग टू रिवाइज with the help of numerical questions. So whatever numerical questions I will be telling you that are from some extra book for your practice. ठीक, तो हम चारों cases turn wise करते हैं. When the bill is retained by the drawer till maturity. एक पहले self framed question करते हैं, लिखो जरा, चार लाइनों का question होता है bills of exchange का. Amit sold. Everybody will write the statement. Amit sold goods to Amish of rupees 20,000. For the same, Amit sold goods to Amish for rupees 20,000. For the same, he draws a bill. He draws a bill and later accepted it. लेटर मतलब जिसका नाम बाद में मिस एमिश ने बिल एक्सेप्ट कर लिया, एंड लेटर एक्सेप्टेड इट. ऑन मैच्योरिटी द बिल इज पेड एंड द टाइम ऑफ द बिल इज फॉर 3 months. गुड्स आर बीइंग सोल्ड ऑन 1st January. मैं सेल्फ फ्रेम कर रही हूं. गुड्स आर बीइंग सोल्ड ऑन 1st January. टाइम पीरियड ऑफ द बिल इज 3 months. The bill is being paid on maturity. Simple सा case है. पहले सामान बेचा है, फिर bill draw किया है, फिर bill की maturity आई और payment हो गई. 3 entries आनी है, करो तीनों entries. Drawer कौन है? Drawee कौन है? MH. चलो जी, करना शुरू करो. इसके बाद discounting करते हैं. Yes,
I always recommend कि आप अपनी शीट को दो हिस्सों में डिवाइड कर लेना और एक पार्ट पे आप पैरेलल एंट्रीज चलाना, एक पार्ट पे आप ड्रॉअर की बुक्स की बनाना, दूसरे पार्ट पे आप ड्रॉइंग की बुक्स की बनाना, ठीक है। एंट्री वी आर गोइंग टू पास अ जर्नल एंट्रीज। This is in the books of Amit because Amit is selling the goods and Amish is purchasing the goods. ठीक है, in the books of, फिर बातें करे जा रहे हैं, why you don't understand? Once I told you not to speak, again you are speaking. Books of Amit. Bracket में examiner को बता दो, he is a drawer. Done. Then in the books of Amish. That is drawing. जर्नल का पूरा फॉर्मेट बनाना है, डेट का कॉलम भी चलाना है साथ में। So on 1st January, Amit is selling the goods. इसके लिए वो सेल है और Amish के लिए वो परचेस है। He is selling the goods on credit. Do you know that bills of exchange will come into existence only if credit sales or purchases are there? ठीक है, if you are selling or buying on cash basis, then bills of exchange will never come into existence. So we are going to pass the journal entry for yes, let's see. Entry होगी, yes. Amish shoe sales. Done. और कितने की? 20,000 की. Being goods sold. Clear? उसके बाद इसकी बुक साथ में करते हैं, अगर ये सेल की कर रहा है तो वो परचेसेस की करेगा. Purchases account debited to Amit. Done? कितने में? 20,000. Then what to do? He is writing a bill and he is accepting the bill. इसके लिए वो बिल रिसीवेबल है, कल भी डिस्कस किया था, ड्रॉअर के लिए सेम बिल बी आर है, ड्रॉई के लिए सेम बिल, बिल्स पेबल है. सो ही विल बी राइटिंग द एंट्री, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिटेड. ये एंट्री बिल ड्रॉ करने की भी है और बिल एक्सेप्ट करने की भी है. एक्सेप्ट किया तभी आपके पास वापस आया, डेबिट व्हाट कम्स इन एंड ही इज द गिवर. उसने एक्सेप्ट किया और आपके पास बिल आया. आप इसकी बुक्स में लिखोगे बीइंग बिल ड्रॉन, उसकी बुक्स में लिखोगे बीइंग बिल एक्सेप्टेड, क्योंकि एक पार्टी अगर ड्रॉ कर रही है तो दूसरी एक्सेप्ट कर रही है ऑन द सेम डे. दैट इज 20,000. हां जी, इधर क्या होगा? अमित टू बीपी, गुड. टू बिल्स पेबल, पूरा वर्ड लिखना है पेपर में. 20,000. तीन महीने के बाद मैच्योरिटी आई, 4th April बनेगी मैच्योरिटी. ठीक है, इसने बिल पे कर दिया और इसने पैसा रिसीव कर लिया, चाहे कैश से कर दो चाहे बैंक से कर दो, दोनों ठीक है. 10,000 या 20,000 से ज्यादा की पेमेंट बैंक चेक से होती है. ठीक है, सो दिस इज 20,000. यू कैन पास विद द हेल्प ऑफ कैश, यू कैन पास विद द हेल्प ऑफ चेक. ठीक, टू वॉट बी आर, PR चला गया मीन्स एक एसेट खत्म हुआ, उसके बदले में दूसरा एसेट आया. दैट इज 20,000. डन. ही इज मेकिंग द पेमेंट ऑफ लायबिलिटी, इसकी लायबिलिटी खत्म हुई. बिल्स पेएबल अकाउंट डेबिटेड टू कैश, दैट इज 20,000. डन. एनी डाउट अबाउट दी फ्री एंट्रीज? किसी का कोई लॉजिक ना पता चला हो डेबिट क्यों किया है और क्रेडिट क्यों किया है? लायबिलिटी का खत्म होना हमेशा डेबिट होता है, एसेट का खत्म होना हमेशा क्रेडिट होता है. सो दैट एसेट इज नाउ नो मोर विद यू, इन रिटर्न ऑफ दैट एसेट यू आर गेटिंग कैश. ठीक है, सो लेट्स डू वन क्वेश्चन ऑफ एंडोर्समेंट एंड डिस्काउंटिंग. राइट डाउन अ स्टेटमेंट, अपनी नोटबुक में ऊपर हेडिंग बना लो, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस. Yes.
Prakash received from Mohan. Prakash received from Mohan an acceptance